तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme 13 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप Realme 13 5G का फ़ोन यूज करते हैं और आपका स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है या आपका स्पीकर एकदम फट गया है, तो मैं आपको इस वीडियो में 2 ऐसे इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। एक सेटिंग यहाँ पर देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह बंद होगा तो इसको ऑन करना है, और भी एक इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपके फ़ोन में कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme 13 5G का फ़ोन यूज़ करते होंगे तो आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको ऊपर सबसे सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। मोनो ऑडियो कैसे लिखा जाता है बगल में स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आएंगे तो आपको एक सेटिंग दिखाई देगा मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यह सेटिंग बंद होगा तो इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका Realme 13 5G का फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो पहला सेटिंग आपको यह करना है। चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। तो आपको बैक आना है। यहाँ पे दोबारा आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन सर्च कर देते हैं। तो अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। यदि आपको Realme 13 5G में डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट डिवाइस में जाने बाद वर्जन पर जाने बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको एक सेटिंग यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, यह सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यह बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका Realme 13 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर से बहुत ही फास्ट आवाज़ आएगा। तो दोस्तों बस यही आपको 2 इम्पोर्टेंट सेटिंग करना, उसके बाद आपका आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।